छींक आने पर यह गलती भूल कर भी मत करना, वरना आपकी टिकट भी कट सकती है। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहने को क्यों कहा है, वह भी आप इस वीडियो में जान लोगे। दरअसल जब हवा के साथ बैक्टीरिया या धूल के पार्टिकल हमारे नाक से होते हुए हमारे शरीर में दाखिल होता है तो हमारा इम्यून सिस्टम अलर्ट हो जाता है और डस्ट को बाहर निकालने के लिए छींक आती है। इसकी स्पीड लगभग 160 किलोमीटर पर आवर हो सकती है। छींक रोकने की कोशिश आपके ब्रेन, हार्ट, लिवर, किडनी और बॉडी के कई पार्ट्स को डैमेज कर सकती है। इसके अलावा छींकते वक्त कुछ सेकंड के लिए हमारी सांस, दिल की धड़कन और बॉडी के कई हिस्से ठहर जाते हैं, मानो रब ने हमें एक नई जिंदगी दे दी। इसीलिए छींकने के बाद हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए।